बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं आपसे मुखातब हूँ होम्योपैथिक डॉक्टर शेख मोहम्मद अदनान चिश्ती, पाकिस्तान से, अल नूर होम्योपैथिक क्लिनिक। हमारा आज का जो टॉपिक है वो है खांसी। खांसी क्या है? खांसी एक कुदरती इज़्तिराब है जो आपके जिस्म का आपके ऊपरी गले और निचले फेफड़ों एयरवेज से खारिज को दूर करने का तरीका है। खांसी की बहुत सी अक़साम हैं। खांसी के कुछ नाम ये बताते हैं कि वो कितनी देर तक रहती है, जबकि दूसरी किस्में ये बताती हैं कि वो कैसा महसूस करते हैं या आवाज़ देते हैं, और दूसरी किस्में असल में हालतें क्या हैं। खांसी की अक़साम इस बात से मुतल्लक हो सकती हैं कि वो कितनी देर तक रहती है। शदीद खांसी अचानक शुरू होती है और दूसरे या तीसरे हफ्ते तक रहती है। सब एक्यूट खांसी वो है जो आपको इन्फेक्शन होने के बाद भी रहती है और 3 से 8 हफ्तों तक रहती है। दायमी खांसी 8 हफ्तों से ज़्यादा रहती है। देर पा खांसी को मुसलसल खांसी भी कहा जाता है या क्रोनिक खांसी भी कहा जाएगा। खांसी की अक़साम बलगम से मुतल्लक हो सकती हैं। एक पैदावारी खांसी या गीली खांसी। एक खांसी है जो बलगम या बलगम को लाती है। एक गैर पैदावारी खांसी या जिसको हम खुश्क खांसी कहते हैं, बलगम या बलगम वाली नहीं होती। दो खांसी की वो अक़साम जिनकी आवाज़ें अलग होती हैं और इनका तल्लक मुख्तलिफ हालात से होता है। मसलन काली खांसी एक ऐसा इन्फेक्शन है जो खांसी का सबब बनता है, जो होप की तरह लगता है, जैसे कि कुत्ता भौंक रहा हो। एक खांसी जिसकी आवाज़ भौंकने की तरह महसूस होती है, वो खराश की अलामत हो सकती है। खरखराहट इस किस्म की खांसी अक्सर इस वक्त होती है जब आपने एयरवेज ब्लॉक कर दी हो। इसका तल्लक इन्फेक्शन से हो सकता है या जैसे सर्दी या दायमी हालात में जिन मरीज़ों को दमा होता है। खांसी की अक़साम आपकी खांसी से मुतल्लक हैं। दिन की खांसी, रात के वक़्त खांसी, कै के साथ खांसी, ये अक्सर बच्चों के साथ होता है। वो इतनी सख्त खांसी करते हैं कि वो चिपक जाते हैं और कभी-कभी उल्टी भी करते हैं। खांसी का सामना करने का ज़्यादा इम्कान कौन है? किसी को भी खांसी हो सकती है। खांसी सेहत की देखभाल फराहम करने वालों के दफातर में रिपोर्ट होने वाली सबसे आम अलामत है। ताहम कुछ लोगों को खांसी होने का इम्कान दूसरों के मुकाबले में ज़्यादा होता है। इनमें वो लोग शामिल हैं जो तम्बाकू नोशी ज़्यादा करते हैं, चरस का इस्तेमाल करते हैं, दायमी बीमारियों में, ख़ास तौर पर इनमें जो फेफड़ों या आसाबी निज़ाम से ताल्लुक़ रखते हों, एलर्जी वाली खांसी, बच्चों में ठंड लगना। मुमकिन वजूहात खांसी की सबसे आम वजूहात हैं। बहुत सी चीज़ें हैं जो आपको खांसी कर सकती हैं। इनमें से कुछ शामिल हैं: जलन या एलर्जी वाली धुआं, तेज़ हवा, परफ्यूम, धूल मिट्टी, पोलन एलर्जी, पालतू जानवरों की खुश्की या बलगम, बाज़ दवाएं जैसे कि ब्लड प्रेशर की दवाएं। तिब्बी हालात जो शदीद और ज़ैली खांसी का सबब बन सकते हैं: ठंड, फ्लू, शदीद ब्रोंकाइटिस, ब्रोंकोलाइटिस, साइनोसाइटिस, नमूनिया, काली खांसी, दमा, एलर्जी। देखभाल और इलाज खांसी पर काबू पाने या इससे निजात के लिए क्या क्या किया जा सकता है? खांसी का इलाज इस बात पर मुनहसर होगा कि खांसी की वजह क्या है। अगर आपको इन्फेक्शन है तो आपका हेल्थ केयर फराहम करने वाला किसी किस्म की एंटीबायोटिक या एंटीवायरल अद्वियात तजवीज़ कर सकता है, लेकिन ज़्यादातर वायरल खांसी में एंटीवायरल अद्वियात की ज़रूरत नहीं होती। खांसी के लिए पानी अच्छा हो सकता है। ऐसे पानी पीने से गले की जलन या खुश्की से खांसी को कम कर सकते हैं।
में मदद मिल सकती है। ऐसे बुखारात या भाप से भरे शावर के साथ हवा में शामिल करना पानी खांसी को दूर करने के दूसरे तरीके हैं। तम्बाकू नोशी छोड़ना और दीगर परेशान कुन चीज़ों से बचना भी खांसी को दूर करने के तरीके में शामिल है। जिन मरीज़ों को खांसी हो उनको शहद का इस्तेमाल करना चाहिए। जिन मरीज़ों को शदीद खांसी हो वो कोविड का टेस्ट ज़रूर करवाएं। अपने ज़ुकाम को ठीक करें, उसकी मेडिसिन इस्तेमाल करें, पानी ज़्यादा इस्तेमाल करें और जो चीज़ें मैंने बताई हैं उससे परहेज़ किया जाए। जिन मरीज़ों को खांसी की वजह से अक्सर बुखार हो उन मरीज़ों को ESR लाजमी टेस्ट करवाना चाहिए और स्पाटम बलगम का टेस्ट ये करवाना ज़रूरी है ताकि मरीज़ को पता चल सके और डॉक्टर हज़रात को पता चल सकें कि मरीज़ को ट्यूबरकुलोसिस तो नहीं हुआ। इसलिए इन 2 टेस्ट का करवाना और तीसरा टेस्ट जो है वो एक्सरे से पता चलेगा कि आया मरीज़ की जो खांसी है वो ट्यूबरकुलोसिस में है या आम खांसी है। स्पूंजिया होम्योपैथिक की बहुत अच्छी मेडिसिन है। जिन मरीज़ों को खांसी बहुत ज़्यादा आती हो वो स्पूंजिया 200 ताकत की एक खुराक रोज़ाना इस्तेमाल करें। और दूसरी हमारी मेडिसिन है एंटीमोनियम टार्ट। जो बच्चे जिन बच्चों को रात को सोते वक्त आरा चलने की छाती के अंदर आवाज़ आती हो और खांसी हो तो उनके लिए एंटीमोनियम टार्ट 30 ताकत में इस्तेमाल करवाएं तो इंशाल्लाह उनकी बच्चों की बलगम जो है वो खारिज होना शुरू हो जाएगी और इंशाल्लाह बच्चों की खांसी ख़त्म हो जाएगी। ब्रूटेक्स सिरप ये ब्रूक्स कंपनी का बहुत अच्छा सिरप है। इसका 1 चम्मच सुबह, 1 दोपहर और 1 शाम दिन में 3 बार लिया जाए तो इंशाल्लाह खांसी जो है वो ठीक होना शुरू हो जाएगी। जो मरीज़ ब्लड प्रेशर का शिकार हैं, जिनको ब्लड प्रेशर ज़्यादा होता है उसकी वजह से उनको खांसी हो रही हो तो होम्योपैथिक की जो मेडिसिन है क्रेटिकस वो हमारे दिल की धड़कन को नॉर्मल करेगी, BPM हमारा नॉर्मल हो जाएगा तो बहुत से केस इंशाल्लाह इससे ठीक होते हैं। उसके बाद हमारी मेडिसिन है जिन बच्चों को बड़ों को नज़ला ज़ुकाम और कीड़ा हो और कीड़े की वजह से छाती के अंदर बलगम रेशा चला जाए और ज़ुकाम साथ रहे, हलक में कीड़ा गिरता हो तो काली बाई 200 ताकत में एक खुराक रोज़ाना इस्तेमाल करने से उनका कीड़ा ठीक होना शुरू हो जाएगा और खांसी इंशाल्लाह ठीक हो जाएगी। तो दोस्तों आज मैंने आपको होम्योपैथिक की खांसी के लिए बहुत अच्छी मेडिसिन बताई हैं। जिन मरीज़ों को काली खांसी हो उनके लिए ड्रोसरा होम्योपैथिक की बहुत अच्छी मेडिसिन है। इसके 5-5 कतरे दिन में 3 बार इस्तेमाल करवाएं। तो दोस्तों आपने ये होम्योपैथिक मेडिसिन की अलामात के मुताबिक जो अद्वियात हैं वो सुनी। उम्मीद है आप दोस्तों को वीडियो पसंद आई होगी। तो मेरे बहुत सारे होम्योपैथिक डॉक्टर और स्टूडेंट उनको चाहिए कि वीडियो मुकम्मल तौर पर सुना करें। ये 22 साल तजर्बे के मुताबिक मेडिसिन बताई जाती हैं तो उम्मीद है आप दोस्त इस वीडियो से फ़ायदा हासिल करेंगे। होम्योपैथिक डॉक्टर शेख मोहम्मद अदनान चिश्ती को इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।